हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी के लिए राकेश किचन को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राखी और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आप लोगों के साथ बंगाल की एक बहुत ही फेमस फ़िश रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये फ़िश मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। नाम है बोआल फ़िश और ये जो मैं रेसिपी बनाई हूँ इसका नाम है बोआल बहारी। तो आप भी इसको घर पे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं इस रेसिपी में डिफरेंट कुछ इंग्रेडिएंट्स और प्रोसेस ट्राई किया। अगर आपको पसंद आए तो आप भी इसको ज़रूर घर पे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बोआल बहारी बनाने के लिए मैंने लिया 4 मीडियम साइज़ की बोआल फिश। मैं इसको गर्म पानी और नमक से अच्छे से क्लीन कर लिया और इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और नमक डाल के मैं इसको मैरिनेट करके रखी हूँ। चाहिए 1.5 बड़े चम्मच के करीब नारियल पाउडर, 1 टमाटर ऐसे बड़े टुकड़े में कट कीजिए और चाहिए 4 हरी मिर्च। मैं यहाँ पर 1 मीडियम साइज़ का आलू ऐसे लंबे शेप में कट किया और इसको पानी में डुबो के रखी हूँ। काजू और किशमिश दोनों मिला के मैंने लिया 2 बड़े चम्मच। और मसाला में चाहिए 1 तेज़पत्ता, 2 सूखे मिर्च, आधी छोटी चम्मच के करीब जीरा, 3 इलायची, 1 दालचीनी का स्टिक। और सूखे मसाले में हम ले लेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, 1 छोटी चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर, 1 छोटी चम्मच के करीब धनिया पाउडर, 1 छोटी चम्मच के करीब अदरक पाउडर और 1 छोटी चम्मच के करीब जीरा पाउडर और ले लेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो चलिए देख लेते हैं कैसे मसाला पेस्ट बनाते हैं। तो मैंने हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, अदरक पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर ऐड कर दूंगी एक बाउल में और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी मिला के एक मसाला पेस्ट बनाएंगे। और यहाँ पर हम गरम मसाला यूज़ नहीं करेंगे, गरम मसाला पाउडर हम एंड में यूज़ करेंगे। तो देखिए एक मसाला पेस्ट बन चुका है। अब मैं ये नारियल में थोड़ा सा पानी मिला के ये नारियल दूध भी मैंने बना लिया। बस हमें सब कुछ प्रिपेयर हो चुका है। अब चलते हैं फ़िश को फ्राई करने की प्रोसेस में। तो मैंने एक फ्राइंग पैन गरम कर लिया। बहुत अच्छे से फ्राइंग पैन को गरम करना है। इसके बाद मैं डाल दिया 4 से 5 बड़े चम्मच के करीब मस्टर्ड ऑयल। मैं इसमें थोड़ा ज़्यादा मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया क्योंकि आलू भी बहुत सारा है और ज़्यादा ऑयल में आलू फ्राई करने से आलू बहुत जल्दी पक जाते हैं और ये खाने में बहुत टेस्ट आते हैं। तो मैंने 5 से 6 मिनट तक ये आलू को बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया। देखिए आलू फ्राई होके तैयार है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो मैं अब मछली को फ्राई करूँगी। तो मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड किया और ऑयल थोड़ा सा गर्म होने के बाद मैंने ये मछली का जो पीसेस है वो डाल दिया। एक साथ सारे मछली को फ्राई मत कीजिए क्योंकि जो मछली का पीस है वो बहुत बड़ा है और ये जो मछली है बहुत ही फूटते हैं। तो इसको बहुत ही केयरफुली आपको फ्राई करना है। तो देखिए ये फ्राई हो चुका है। तो मैं इसको एक डिश में निकल रही हूँ। आप चाहे तो इसको कवर करके भी आप फ्राई कर सकते हैं ताकि छींटा ना आए, क्योंकि ये मछली फ्राई करने टाइम बहुत छींटा आते हैं। तो ये सारे मछली फ्राई हो चुका है। अब चलते हैं करी बनाने की प्रोसेस में। अब मैं उसी फ्राइंग पैन में और उसी तेल में ऐड कर दूंगी खड़े मसाले। तो खड़े मसाले को आधे मिनट के लिए थोड़ा सा सौते करना है। फ्लेम को आप चाहे तो लो मीडियम पे रख सकते हैं क्योंकि वरना खड़े मसाले जो है अगर हाई फ्लेम पे रहेंगे तो वो जल जाएगा। तो खड़े मसाले जैसे ही थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा मैं इसमें ऐड कर दूंगी पहले से बनाया हुआ मसाला पेस्ट। मसाला पेस्ट देने के बाद इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। 3 से 4 मिनट तक मैं इसको कुक करूंगी ताकि इसमें जो कच्चा स्मेल है वो निकल जाए। तो 3 से 4 मिनट बाद मैं ऐड कर दूंगी फ्राई किया हुआ आलू और काजू किशमिश। आप चाहे तो काजू किशमिश को पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं, लेकिन दोस्तों मेरी यकीन मानिए अगर आप ये साबुत काजू किशमिश करी में ऐड करोगे तो इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा और फ्लेवर तो मत पूछिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका। तो मैंने सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मैं ऐड कर दूंगी नारियल दूध जो कि मैं पहले ही बना चुकी थी।
तो अब सारी चीज़ों को नारियल दूध और मसाला के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है 3 से 4 मिनट तक। तो अब मैं ऐड कर दूंगी बीच से चीरा लगा हुआ हरी मिर्च और बड़े टुकड़े वाले टमाटर। तो ये सारी चीज़ों को 4 से 5 मिनट तक आपको अच्छे से भूनना है। तो देखिए ये मसाले में बहुत ही अच्छे से कुक हो रहा है। अब मैं और भी अच्छे से कुक होने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी। ये ग्रेवी का पानी नहीं है, ताकि सारे मसाले जो है वो अच्छे से घुल मिल जाए। तो अब मैं इसको 4 मिनट के लिए कवर कर दूंगी लो मीडियम फ्लेम पे। 4 मिनट बाद मैंने कवर हटा दिया। देखिए ये जो मसाला है और आलू है बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब मैं डाल दूंगी ग्रेवी का पानी। इस रेसिपी में हम ग्रेवी ज़्यादा नहीं रखेंगे, लेकिन जो मछली है उसको भी बॉयल होना है। तो आप अपने हिसाब से पानी डालें। और बोआल बाहर के लिए फिश जो है वो थोड़ा बड़े साइज़ का ही अच्छा लगता है, और बड़े साइज़ में ही ये रेसिपी बनाया जाता है। तो जैसे ही पानी में थोड़ा सा उबाल आ जाएगा तो मैं इसमें ऐड कर दूंगी पहले से फ्राई किया हुआ मछली। मैं आपको एक टिप देना चाहती हूँ, मछली फ्राई करने से पहले आप मछली को बहुत अच्छे से तेल से मैरिनेट करके रखें। जब आप फ्राई करोगे तब ये नहीं फूटेगा। तो मैंने डाल दिया 1.5 बड़े चम्मच की करीब गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला देने के बाद ये बोआल बाहर से बहुत ही अच्छा खुशबू आता है, क्योंकि मैं फ्लेवर के लिए इसमें काजू किशमिश और गरम मसाला सारी चीज़ें यूज़ किया। और एक बात ध्यान रखना है कि इसमें धनिया पत्ता मत यूज़ कीजिए, क्योंकि ये जो फ़िश है इसका खुद का ही बहुत अच्छा फ्लेवर है। तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया और थोड़ा चेक कर लेते हैं कि आलू अच्छे से कुक हुआ या नहीं। हाँ, आलू बिल्कुल कुक हो चुका है और मछली भी बहुत अच्छे से कुक हो गई है। तो अब चलते हैं इसको प्लेटिंग के प्रोसेस में। तो मैंने एक डिश ले लिया और इसमें मैंने ये मछली को सर्व कर दिया। ये जो मछली का रेसिपी है अब ज़रूर इसको स्टीम राइस के साथ लंच में ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा और आप इसको ज़रूर घर पे ट्राई कीजिए। अगर आपको ये यूनिक फ़िश रेसिपी बोआल बाहर पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल राखीज़ किचन को सब्सक्राइब कीजिए। लाइक कमेंट एंड शेयर करना मत भूलिए। मैं फिर से आती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।